गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो सब। आज हम सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पे जा रहे हैं। मैं लोग मुझे कमेंट में एआई बोलते हैं। भाई मैं बंदर हूँ, तुम्हारा पूर्वज, तुम लोग मेरी ही डैनो। यार कल का व्लॉग मम्मी ने देख लिया, उसमें मैंने सिगरेट के बारे में बात की थी। जंगल में टेक्नोलॉजी किसने पहुंचाई। चलो अब घर चलते हैं। मम्मी को लग रहा होगा मैं सिगरेट पीने भाग गया सुबह सुबह। शिमला जब गया था वहां अगदोश ने पिला दी थी सिगरेट। अब शाली यहाँ जुमले में मिलती ही नहीं। कल रात जंगल में फुल गैदरिंग चल रही थी, पर मुझे तो इनवाइट ही नहीं मिला, बस एआई समझ के इग्नोर कर दिया। यहाँ जंगल में एक ही रूल है, मम्मी का फोन का कॉल मिस मत करना, वरना घर एंट्री बान। भाई देखो क्या क्या करना पड़ता है कंटेंट के लिए।